हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शेखर। मेरे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूं एक बहुत ही अच्छा कीबोर्ड। दोस्तों, वो कीबोर्ड है ये वाला, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये है लॉजिटेक का मल्टी डिवाइस कनेक्टेड या फिर मल्टी डिवाइस कनेक्टेबल, जो भी आप बोल सकते हैं बोलिए। तो इसका मॉडल नंबर है K480। ये डिवाइस एक साथ में 3 डिवाइस के साथ कनेक्ट रह सकता है, यानी एक ही साथ में आपके डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट रह सकता है, एक ही साथ में आपकी मोबाइल के साथ कनेक्ट रह सकता है, एक ही साथ में आपके आईपैड या फिर जो टैबलेट है उसके साथ भी कनेक्ट रह सकता है, या फिर आपके लैपटॉप के साथ। मैक्सिमम एक ही टाइम पर 3 डिवाइस के साथ ये कनेक्ट रह सकता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात है, ये जो कीबोर्ड है ये सब तरह के ओएस के साथ कंपेटेबल है। क्रोम ओएस, जो क्रोम लैपटॉप नया अभी मार्केट में आया है, वो उसके साथ कंपेटेबल है। इसके अलावा अगर बात करें दोस्तों, विंडोज़ उसके साथ कनेक्टेड है। विंडोज़ के सारे प्लेटफॉर्म में कनेक्टेड हो सकता है। एंड्रॉयड, आईओएस यानी मैकबुक या फिर आईपैड, जो भी आप कहिए, सबके साथ कनेक्टेड और कंपेटेबल है ये। दोस्तों, ये जो कीबोर्ड है काफ़ी इंटरेस्टिंग कीबोर्ड है। तो चलिए दोस्तों, इस कीबोर्ड के ओवरव्यू, बॉक्स ओवरव्यू, कीबोर्ड का जो स्पेसिफिकेशन है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, कितना रेंज है इसका कनेक्टिविटी का, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, ये कीबोर्ड कनेक्ट आप किस डिवाइस में कैसे कनेक्ट कर पाएंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। एक ही टाइम पे आप कैसे 3 डिवाइस कनेक्ट होने के बावजूद भी आप जब चाहे दूसरे डिवाइस में कुछ भी शिफ्ट करके लिख सकते हैं, वो सारी चीज़ें, मतलब ओवरऑल जितने भी है इस कीबोर्ड के बारे में, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, ये डिवाइस ऊपर लिखा हुआ है मल्टी डिवाइस, और ये मॉडल नंबर है K480, इसका मॉडल नंबर है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी का नाम लिखा हुआ है लॉजिटेक। इसके अलावा यहाँ पे लिखा हुआ है कौन कौन से प्लेटफॉर्म के साथ ये कॉम्पेटेबल है दोस्तों। विंडोज़ के साथ है, इसके अलावा मैक ओएस, क्रोम ओएस, एंड्रॉयड और आईओएस के साथ ये कॉम्पेटेबल है। काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों ये। और ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है दोस्तों। इस साइड में दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है AAA, मतलब, और 2 AAA बैटरी का इस्तेमाल हो रहा है इसमें। इस साइड में कुछ कस्टमर केयर का नंबर वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। और इस साइड में ज़्यादा कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। पीछे की तरफ आपको कुछ इम्पोर्टेंट स्पेसिफिकेशंस आपको दिखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप फ़ोन वगैरह रख सकते हैं, इसके अलावा स्विच कर सकते हैं, और एक ही साथ में किसी भी डिवाइस के साथ आप लिख सकते हैं वगैरह वगैरह, यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों, ये 24 मंथ्स बैटरी लाइफ के साथ आता है, यानी 2 साल तक एक बैटरी चलेगा। हालांकि ऐसा होता नहीं है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे मिल जाता है 10 मीटर वायरलेस रेंज, ऑन ऑफ पावर स्विच, बैटरी इंडिकेटर लाइट। इसके अलावा दोस्तों ये कंपेटेबल है एप्पल, आईपॉड और आईफोन, iOS 5 के ऊपर वाले जितने भी OS है सबको सपोर्ट करेगा। एंड्रॉयड टैबलेट, स्मार्टफोन, एंड्रॉयड का 3.2 के ऊपर वाले जितने भी OS है सबको सपोर्ट करेगा। विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, विंडोज़ 10 और लेटर, ये सारी चीज़ को सपोर्ट करता है। मैक OS की बात करें तो मैक OS 10.11 के ऊपर वाला जितने भी है सबको सपोर्ट करेगा। क्रोम OS को सपोर्ट करता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये इसका MRP यहाँ पे आपको दिख जाएगा 2995 रुपये। हालांकि ये मुझे अमेज़ोन से मिला है 1799 रुपये में। चलिए दोस्तों, जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं। तो ये है कीबोर्ड दोस्तों, और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है बॉक्स के अंदर। सिर्फ एक यूजर मैनुअल है, पूरा खाली है दोस्तों। ये काफ़ी वज़नदार लग रहा है दोस्तों, ये मानना पड़ेगा, और काफ़ी स्टडी भी लग रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका वज़न कितना है।
817 ग्राम इसका वज़न है। दोस्तों ये जो डिवाइस है ये वज़न में थोड़ा ज़्यादा है, ये मैं मानता हूँ, मगर मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है ये बल्कि टाइप वज़नदार, ये चीज़ मुझे भी ज़्यादा पसंद नहीं है। पोर्टेबल होगा, लाइट वेटेड होगा, कोई भी चीज़ वो बहुत अच्छा होता है, आप काफ़ी आसानी से उसको इस्तेमाल कर पाएंगे। मगर एक वजह मुझे लगता है जिसके लिए इस कीबोर्ड का वज़न थोड़ा ज़्यादा रखा गया है। दोस्तों जब आप इस कीबोर्ड में अपना जो फ़ोन कहिए, टैबलेट कहिए, इस कीबोर्ड में होल्ड करने की जो जगह है वहाँ पे जब आप होल्ड करेंगे तो ये थोड़ा पीछे की तरफ ऐसे हिल कर रहता है। तो अगर आपका फ़ोन या टैबलेट थोड़ा ज़्यादा वज़नदार हो और कीबोर्ड भी वज़न में हल्का हो, तो जब वो ऐसे टिल्टेड होकर रहेगा तो आप खुद सोच लीजिए दोस्तों, उसका वज़न से ये कीबोर्ड उलट सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद इसी वजह से इसका वज़न ज़्यादा रखा गया है। दोस्तों यहाँ पर आप टैबलेट फ़ोन्स वगैरह रख पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे नोटिफिकेशंस दिए हुए हैं, यानी आप कैसे इसको इस्तेमाल करेंगे। पीछे की तरफ देखें तो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे रबर पैड्स दिख जाएंगे, ताकि ये जहाँ पर भी आप इसको बिठाएंगे वहाँ से ये स्लिप ना करे। और ये है बैटरी कंपार्टमेंट दोस्तों। यहाँ पे बैटरी ऑन ऑफ का स्विच दिया हुआ है और ये बैटरी इंडिकेटर लाइट है। और इसके अंदर बैटरी को देखें तो दोस्तों, चलिए देखते हैं किस तरह का बैटरी है। ये AAA बैटरी है, हालांकि बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ था। दोस्तों ये जो डिवाइस है ये काफ़ी वज़नदार है। इसके अलावा इसकी हार्डनेस की वजह से शायद इसका जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा कम सॉफ्ट है और क्लिकिंग साउंड आता है। हालांकि ऐसा भी नहीं है कि बहुत हार्ड है क्लिकिंग, पर क्लिक साउंड आता है दोस्तों। अगर इसके कनेक्ट की बात करें तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। ये 3 डिवाइस आप मोड, इस स्विच को चेंज कर करके आप तीनों डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं 3 नंबर मोड पे अपने टैबलेट को कनेक्ट करने वाला हूँ। चलिए टैबलेट को ब्लूटूथ को मैंने ऑन कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको 2 स्विच दिख जाएंगे। एक में PC लिखा हुआ है, उसके नीचे आपको दिख जाएगा एंड्रॉयड, विंडोज़ एंड क्रोम OS के लिए है, यानी आपको इसके ज़रिए कनेक्ट करना पड़ेगा इनसाइड डिवाइस है तो। और ये iOS और मैक OS के लिए है दोस्तों ये वाला बटन। तो मैं PC वाला दबा के होल्ड करने वाला हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये ब्लिंक हो रहा है कॉन्टिन्यूसली। अब ये पेयरिंग मोड में आ चुका है। चलिए दोस्तों मैं अपने एंड्रॉयड को थोड़ा स्कैन करता हूँ फिर से डिवाइस। हाँ दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि कीबोर्ड K480 इसका मॉडल नंबर इसका आ चुका है। चलिए इसको टैप करता हूँ, पेयरिंग मोड पे आ गया है। अभी एक OTP टाइप का कोड दिया है 633180। ये मुझे अपने कीबोर्ड में टाइप करना पड़ेगा और एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद ये कनेक्टेड हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये कनेक्टेड हो चुका है। तो दोस्तों अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। खुश रहिए दोस्तों।